चोट कहाँ लगी गलत हुआ है। क्या व्यू आ रहा है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि जैसे रोड जा रहा है सीधा बादलों में, मस्त जिसे कहा जाता है। इससे पहले देखो मैं पुलिस के साथ खेल चुका हूँ, मंक वगैरह के साथ खेला है, लेकिन इंडियन आर्मी के साथ में पहली बार। ये देखो भाई साहब, ये है ना मस्त एकदम। अब देखो मेरी आवाज़ से ना आपको धीरे धीरे फील होने लग जाएगा कि हाँ ठंड बढ़ रही है, आवाज़ कब कब आने लगती है। और हालत हो गई बहुत ही ख़राब ठंड से, एकदम से हेलमेट उतारते ना एकदम पूरा मुंह ठंडा हो गया। सूरज मेरे भाई, तुझे कैसे होश आया काम करने का? अभी काम कर रहा है सूरज हमारा। आप किसी भी डायरेक्शन में चले रहो, किसी भी जगह घूमने चले रहो, लद्दाख का हर एक रोड ऐसे ही ख़राब पड़ा हुआ है। सुबह के 10 बज चुके हैं और मैं नहा धो के पूरी तरीके से तैयार हो चुका हूँ। अपना बैग वगैरह भी पैक कर लिया मैंने, बस अपनी टावल वगैरह मैंने सुखाने के लिए थोड़े टाइम के लिए रख दी है। और मतलब आज पूरे प्लान से मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं काफ़ी टाइम से रेडी हो चुका हूँ, लेकिन मुझे यहाँ से 2 बजे निकलना है क्योंकि थोड़े बहुत काम और हैं इधर उधर के जो निपटाने हैं। और मैं चाहता हूँ कि बहुत ज़्यादा सनलाइट आ जाए। खारदुंगला वगैरह मैं अभी मॉर्निंग के टाइम में इसलिए जाना चाहता हूँ क्योंकि मुझे 2 दिन पहले किसी ने बोला था कि खारदुंगला पे आपको ब्लैक आइस मिल सकती है सुबह के टाइम अगर आप राइड करेंगे। तो मैं सोचा आराम से सारी चीज़ें पिघल वगैरह जाएँ, उसके बाद मैं यहाँ से निकलूँ। फिलहाल मैं बैठा हूँ अपना होटल के एरिया के अंदर। तो आज के व्लॉग की शुरुआत करते हैं यहीं से। तो ऑलरेडी अपने जो सब्सक्राइबर हैं यार, उनका तहे दिल से शुक्रिया, और जो यहाँ पर इस वीडियो के अंदर नए हैं उनका बाय फैलाकर पूरा शिद्दत से स्वागत है। और आज के प्लान बता देता हूँ क्या है। आज मैं लेह से अपनी राइड स्टार्ट करने वाला हूँ टुवर्ड्स नुब्रा वैली और वाया खारदुंगला। खारदुंगला के नज़ारे आपको दिखाई दे जाएंगे, रोड कंडीशन आपको दिखाई दे जाएंगी, एंड नुब्रा वैली कैसी दिखाई दे रही है वो भी आपको दिखाई दे जाएगा। तो आज की अपनी राइड स्टार्ट करेंगे और मेरे साथ में 3 राइडर और जाने वाले हैं 2 बाइक पर, जो कि रेंटेड होंगी। देखो जी, आज जो अपनी राइड स्टार्ट होगी उसके अंदर ये वाली बाइक जाने वाली है, ये वाली बाइक जाने वाली है, और वो तो मेरी अपनी खड़ी हुई है बाइक। और जो अपने साथ में बंदे जाने वाले हैं वो तीनों यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। एक बार अपना नाम बोलेंगे और बताएंगे अपने बारे में। मेरा नाम सचिन है और मैं पुणे से हूँ। ओके। मेरा नाम सूरज है, मैं मिर्ज़ापुर यूपी से हूँ। भाई मिर्ज़ापुर, बस ध्यान रखना है इनका। चलो। मैं रविकांत साहू छत्तीसगढ़ से। तो हम लोग चारों आज साथ में जाने वाले हैं। इन दोनों को नया हेलमेट मिला है, बिल्कुल अभी सील पैक सील हम ही ने खोला। 2 बजे का टाइम हो चुका है पूरा, और यहाँ अपने सामने खड़े हुए हैं 2 भाई हिमालयन पे। यहाँ पे सचिन भाई तैयार हो रहे हैं और वो मेरी बाइक कोल्ड स्टार्ट है, उस पर लगेज बंधा हुआ है। बस अब लेकर निकलना है डायरेक्टली। मैं सबसे पीछे चलूँगा, सचिन भाई बीच में चलेंगे, वो आगे चलेंगे। तो अब यहाँ से जाना है हमें टुवर्ड्स खारदुंगला। तो अपनी जर्नी की शुरुआत करते हैं। देखो व्यू, दोपहर का टाइम हो रहा है और चमचमाते हुए माउंटेन दिखाई दे रहे हैं, एकदम स्नो ऐसे चमकती हुई दिखती है ना, एकदम शाइन करती हुई जिसे कहते हैं। वहाँ देखो, वहाँ देखो, वहाँ देखो, ऐसे सामने में सारे में स्नो दिख रही है। अपने 2 राइडर्स कार के आगे दिखाई देंगे आपको। और मैं ये देख रहा हूँ यहाँ पे DL3C की कार बहुत ज़्यादा है और लोकल हैं वो शायद। मतलब यहाँ पे लगता नहीं कि वो टूरिस्ट है, सिंगल बंदा ड्राइव कर रहा है। अभी जैसे सामने से एक कार गई तो लेडी थी, और यहाँ पे भी देखो दिल्ली की कार खड़ी हुई है। तो होटल वगैरह जैसे, तो ये तो होटल है, वैसे भी मैं देख रहा हूँ लोकल भी ना, ये दिल्ली नंबर की जो कार है ना काफ़ी चलती हैं। अब या तो यहाँ के लोग दिल्ली से सेकेंड हैंड कार खरीदते हैं या कुछ होगा, जो भी है यहाँ शिफ्ट हुए, या काफ़ी सारे दिल्ली वाले लोगों की इधर प्रॉपर्टी है, ये मुझे एग्जैक्टली नहीं पता। लेकिन अपनी राइड स्टार्ट हो चुकी है। अभी लग रही है गर्मी, और गर्मी की वजह यह है राइडिंग जैकेट, विंटर लाइनर, मस्त धूप, लेकिन धीरे धीरे सब ठीक हो जाएगा। गियर नहीं उतारा है इन्होंने। गियर कम करो, गियर, पहला गियर। ये 5वें गियर में चढ़ाने की कोशिश कर रहे थे भाई, और फिर भी कमाल की बात है कि बाइक बंद नहीं हुई। ओ भाई, वो व्यू देखो, और यहाँ से क्या नज़ारा दिख रहा है 1 टर्न के तुरंत बाद ही। चलो भाई आगे बढ़ता हूँ मैं। नज़ारे तो आज बहुत दिखाई देंगे राइड के अंदर, बेहतरीन बेहतरीन जिन्हें कहते हैं। और मुझे कल ऐसा लग रहा है, कल मैंने कुछ ऐसे नज़ारे देखे नहीं, मतलब मैं लेह के अंदर ही रहा, बाहर नहीं गया। तो कल ऐसा लगा कि कल का दिन कितना मतलब अलग सा था। तो ऐसा लग रहा है कि कल के दिन के अंदर ऐसे कुछ अधूरा सा रह गया हो जैसे ज़िंदगी में। अभी राइड ढंग से स्टार्ट भी नहीं हुई, मतलब जस्ट 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर आए। यहाँ पे परमिट चेक कराना है, उसके बाद ही खारदुंगला टॉप पर जाना है। और यहाँ पे बहुत सारी प्रिवेंशन वगैरह और सिम्टम्स वगैरह, प्रिकॉशन वगैरह लिखी हो, वो सब वीडियो को पॉज करके खुद पढ़ लेना कि आपको क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है जब आप इधर आते हैं, और कौन कौन सी परेशानी आपको नॉर्मली इधर हो सकती है। तो वो सब है। फिलहाल मैं इधर परमिट चेक करवाता हूँ, मतलब अपनी एंट्री करवाता हूँ, और फिर बढ़ता हूँ यहाँ से आगे की तरफ। अपनी तीनों बाइक उधर खड़ी हैं। अब इसे लेह भी कह सकते हैं क्योंकि पूरी तरीके से लेह से कनेक्टेड ही है, लेकिन है ये विलेज, क्योंकि लेह तो नहीं कहूँगा मैं इसे, थोड़ा गाँव वगैरह है। और अगर आप इन फ्यूचर वगैरह आते हो ना, अगर आपको ऐसा लगता है कि लेह में भीड़ है, वैसे लेह में भीड़ नहीं है, मैं बता देता हूँ। ऐसा कुछ भी नहीं भीड़ जैसा, मैंने कुछ भी फील नहीं किया। मैं कल लेह के अंदर था, मैं परसों भी लेह के अंदर पहुँचा। तो ऐसी जगह आके आप स्टे कर सकते हो। जब आप जाओगे लेह से टुवर्ड्स खारदुंगला, तब आपको ये वाला विलेज दिखाई देगा। और विलेज के साथ साथ अभी फ़िलहाल नज़ारा एंजॉय करो। खारदुंगला का ये वाला रोड है। लास्ट टाइम जब मैं इस रोड से उतरा था भाई, काफ़ी ज़्यादा ख़राब हालत है। अब मैं ऊपर जाकर देखूंगा कि इस बार रोड बना हुआ है कि नहीं बना हुआ है।
और सामने देखो पीक एकदम ज़बरदस्त। आज तकरीबन 3 ही घंटे की राइड करनी है हमें, 3 घंटे। 2:22 में चल दिए थे, लेकिन उसके बाद में पेट्रोल पंप पे टाइम लग गया। पेट्रोल पंप पे कोई था ही नहीं पेट्रोल भरने के लिए। होता है लेह पे अक्सर ऐसा, जब कस्टमर नहीं है तो भरने वाले भी नहीं है। थोड़ी भीड़ सी लग गई, फिर वो आ गए थे भरने के लिए, और मेरा तो ऑलरेडी फुल था पेट्रोल। इन लोगों ने पेट्रोल फिल करवाया है। तो अब चलते हैं आगे की तरफ। पेट्रोल वगैरह अपना फिल हो चुका है। यहाँ से अराउंड 35 किलोमीटर है खारदुंगला। अभी अपनी बाइक का टोटल चली है 9,964 किलोमीटर। इतना ही ट्रैवल हुआ है अभी तक मेरा। मैं अब घूमा ही नहीं हूँ, सिर्फ दिल्ली से ले आया हूँ और यहीं रुक गया हूँ। और हमें इसी रास्ते से ऊपर जाना है। अभी बोला गया है हमें आधा घंटा, क्या आधा घंटा रुको उसके बाद जाना। अभी 2:50 टाइम हो रहा है, यानी 3:20 तक मान लेते हैं। जल्दी फ्री हो गए तो बढ़िया ही बढ़िया है। 35 मिनट से भी ज़्यादा हो गए अब जाके चला है। और ये पहला कॉन्वॉय है आर्मी की जो मूवमेंट है, पहली दिखाई दे रही है। अब तक मैंने देखी ही नहीं थी। मतलब मैं ये देख रहा था इस बार, वरना अगर आप चलते हैं सारचू से आगे तो आर्मी की मूवमेंट नज़र आने लग जाती है। इस बार नहीं थी बिल्कुल भी। अभी ये 3 ही ट्रक दिखाई दिए हैं सिर्फ, और आगे एक जीप चल रही है। और ये जो नज़ारा है ना, जब आप दिखते हो ऐसा आर्मी का पूरा कॉन्वॉय जा रहा है, और उसके अंदर तकरीबन भाई 40 मिनट से ज़्यादा का इन्होंने हॉल्ट करवा दिया हमारा, 30 मिनट बोल के। और वो तो आर्मी आगे थी, उन्होंने थोड़ा सा इंटरफेयर किया है, तब जाके उन्होंने खोला है। अगर मुझे पता होता ना, मैंने कुछ धोना ही नहीं था यार। अगर मुझे पता होता कि मैं होटल से निकलते ही 4 किलोमीटर फिर से धूल खानी है मुझे, वैसे ही सेम रास्ता लास्ट टाइम जब आया था तब भी यार यही था। 5 साल पहले से लेकर अब तक रोड ही नहीं बन पा रहा है। इतने ख़राब हालात। तब भी चौड़ा हो रहा था, आज भी चौड़ा हो रहा है। सिर्फ 40 किलोमीटर का रास्ता है, और वो 40 किलोमीटर का रास्ता पता नहीं कितना चौड़ा कर रहे हैं, समझ नहीं आ रहा। 5 साल बहुत होते हैं यार। माना पहाड़ों में काम स्लो चलता है, लेकिन 5 साल भी तो बीत चुके हैं, 5 साल से ज़्यादा। कमाल है यार। 2019 में मैं आया था। चलो भाई, अब तो क्या ही है, हो सकता है ऊपर कोलतार हो, यहीं पर है, क्योंकि ऊपर तो नहीं मेरे को धूल दिख रही है वैसे आमतौर पर, क्योंकि ऐसी कंडीशन में जब ट्रक चलते हैं तो धूल उड़ती है, लेकिन उड़ती हुई दिख नहीं रही है, तो ऐसा मैं मान लेता हूँ कि ऊपर नहीं होगी। चलो भाई चलते हैं आगे ऐसे ही हालातों में। नज़ारे भी बढ़िया हैं इधर, बस रोड बढ़िया नहीं है। लद्दाख के रोड की कंडीशन इस टाइम ज़्यादा ख़राब मिली है मुझे लास्ट टाइम के कंपेयर में, जबकि डे बाय डे इम्प्रूवमेंट होनी चाहिए। मुझे लग रहा है डे बाय डे उल्टा जा रहे हैं। आगे पीछे मेरे एक ट्रक आ रहा है, बस मुझे उसे नहीं आगे निकलने देना, क्योंकि वो उड़ा रहा है बहुत ज़्यादा धूल। अगर RVM में आपको दिख रहा हो तो उससे आगे आगे चलूँगा मैं। ये है करीब आता जा रहा है मेरे, थोड़ा तेज़ चलना पड़ेगा, क्योंकि अगर एक ट्रक आगे निकल गया तो वो पूरा नहला देगा भाई धूल में। इतना पानी नहीं चिपकता बॉडी से जितना धूल चिपकती है। एकदम बेहतरीन जिसे कहते हैं, पूरी वैली दिखाई दे रही है, और वहाँ पे ले सिटी है, वो जो ऐसे नीचे ग्राउंड दिख रहा है। और यहाँ नज़ारा देखो यार, क्या बेहतरीन जिसे कहते हैं व्यू, वाह वाह। और यहाँ छाँव हो चुकी है, जैसे ही हम राइड स्टार्ट करते हैं छाँव हो जाती है, बस ठंड झेलो। पहले कभी धूप थी, आज सुबह से धूप थी, आज छाँव नहीं थी। जैसे ही ये राइड स्टार्ट हुई अब छाँव हो गई है। माना लद्दाख यार, इसका ये थोड़ी रोड हटा ही दोगे, बिल्कुल रोड ही हटा दिया यार। इस बार तो ऐसा लग रहा है मुझे मैं सिर्फ ऑफ रोड करने के लिए आया हूँ। अगर मुझे पता होता कि ऐसे ही हालत मिलने वाले हैं, फिर तो मुझे कोई ऑफ रोड व्हीकल लाना चाहिए था, एडवेंचर बाइक लानी चाहिए थी। भाई जहाँ देखो रोड ही नहीं है, रोड ही नहीं है। अरे भाई हर जगह एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन जाने के लिए यही रास्ते हैं। किस तरह से चल रहा है पता नहीं, मुझे समझ नहीं आ रहा कि यहाँ की रोड कंडीशन आगे जा रही है पीछे जा रही है। रिवर्स गेयर डाल रखा है, जो बने हुए रोड हैं वो भी हटाए जा रहे हैं, मेंटेन तक भी नहीं करते यार जो ऑलरेडी जगहें हैं। देख रहे हो यहाँ क्या हाल है, कहीं कि इससे भी ज़्यादा बुरा हाल है। ये नहीं कि बना दे, अभी यहाँ पे अच्छा खासा स्पेस है, सब कुछ चौड़ा हो चुका है, लेकिन नहीं बनाएंगे, नहीं ऐसे ही रहने दो। कमाल है भाई, कहाँ है भाई अथॉरिटीज़, क्यों नहीं बना रहे हैं रोड? और ये हाईवे होगा कोई ना कोई, एग्जैक्टली तो मुझे नहीं पता, लेकिन वो ज़रूर NH3 है जो मनाली लेह है ना, उसे हाईवे ही कहते हैं। मनाली लेह हाईवे नेशनल हाईवे है वो, NH3 नेशनल हाईवे नंबर 3। और हालात तो आपने देखे ही हैं अगर आप मेरे व्लॉग देखते आ रहे हो तो। मैं तो कह रहा हूँ भाई सीधा तौर पे थोड़ा सा सब्र कर लो। 2024 में अगर लद्दाख आना है आपने तो या तो आना सितंबर के अंदर, रोड कंडीशन थोड़े बेहतर हो जाएंगे अभी से, या 2024 में लद्दाख आओ ही मत। आने वाला है साउथ कुल्लू, कुछ 1 किलोमीटर के अराउंड ही रह गया है जहाँ पे एंट्री करवाई जाती है। पहले तो होती थी, अब नहीं पता क्या रूल चेंज हो गया, क्योंकि पहले नीचे कुछ नहीं होता था, नीचे भी एंट्री हो गई है। तो हो सकता है साउथ कुल्लू पे ना हो, लेकिन अभी अलग से मेंशन किया हुआ साउथ कुल्लू, तो हो सकता है हो, कुछ कह नहीं सकते। चलते भैया आगे,
पहले साउथ पुल आएगा। अगर आप लेह की तरफ से जाते हो तो पहले साउथ एंड आता है खारदुंगला का, उसके बाद में नॉर्थ एंड आता है। लेकिन इतना तूफानी नहीं किया जैसे ये भाई कर रहे हैं। ये भाई दिल्ली से है और भाई कुछ जैकेट भी नहीं लेके आए ले आने के लिए, और राइड कर रहे हैं बाइक लेके। खारदुंगला में इतनी ठंड है ना जिसकी कोई हद नहीं, उंगलियां भी जम रही यार, ग्लव्स पहने हुए भी। ये भाई बिना जैकेट के हैं यहाँ, मजाक नहीं कर रहा। देख लो मैंने अभी जैकेट दी है लगेज खोल के निकाल के, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा है। पहले ही ने मैंने ऑफ़र की थी तब इन्हें लगा कि शायद कर लेंगे ऐसी, अब करे चलो दे ही दो। बहुत बहुत ज़्यादा ठंड है भाई। हाँ चलो निकलता हूँ मैं भी आगे, मेरे साथ वाले बंदे तो निकल गए। क्या व्यू आ रहा है, बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि जैसे रोड जा रहा है सीधा बादलों में, मस्त जिसे कहा जाता है एकदम। यहाँ से अगर आप इस एंगल से देखोगे ना, ये देखो सीधा बादलों में। और जिस व्यू को मैं अभी तक दिखता रहा था वो देखो अब नीचे जा चुका है। मैं इतनी हाइट पे हूँ कि वो नीचे चला गया है और वहाँ पे स्नो है। तो अब सोचो जिस हाइट पे मैं उस पर यार ठंड के हालात कितने हैं, मस्त ठंड लग रही है। और ये बता देता हूँ, देखो मैंने ग्लव्स कर लिए हैं चेंज। अभी तक मैं राइडिंग ग्लव्स में राइड कर रहा था, तो राइड वो तो भैया लेदर ग्लव्स रोकते ही नहीं ठंड को, ये रोकते हैं थोड़ा, उससे बेटर है। मैं ये नहीं कहूँगा पूरा रोक रहे हैं ठंड को, लेकिन उससे बेटर है भाई। ये देखो भाई क्या मस्त नज़ारा है, क्या मस्त ठंड है। ओए होए, अब देखो मेरी आवाज़ से ना आपको धीरे धीरे फील होने लग जाएगा कि हाँ ठंड बढ़ रही है। आवाज़ कब कब आने लगती है, कितना भी कोशिश करो सही से बोलने की, आवाज़ में डिफरेंस आने ही लगता है। अब ये ग्लव्स उससे बेटर है, लेकिन ये भी ऐसा थोड़ी है कि पूरी ठंड रोक रहे हैं। एक बार तो वैसे भी उंगलियाँ ठंडी हो चुकी हैं। अगर मैं स्टार्ट से इन्हीं में राइड कर रहा होता तो फिर भी हालात थोड़े बेहतर होते उंगलियों के। अब तो लाल हो चुकी, ठंडी हो चुकी, गर्म होने में वक्त लगेगा। और जब तक इस इतने ठंडे माहौल में, तब तक तो नहीं गर्म होने वाली, जब उतरेंगे तब गर्म होंगी। पैंगोंग लेक भी ठंड मिलने वाली है, नुब्रा वैली में तो नहीं मिलेगी ठंड, पैंगोंग में मिलेगी। भाई ठंड कितनी है यार। यार कोई फ्रीजर खुला छोड़ के भाग गया है, क्या मसला है? ये कौन सा एसी है इन लोगों का जो सिर्फ माइनस में ही काम कर रहा है? हमारे यहाँ के एसी 16 डिग्री से नीचे नहीं ला पा रहे हैं टेम्परेचर को। बाकी ऐसे आप देख रहे हो ब्राउन है, स्नो है, ब्राउन है स्नो, उस पर देखो भाई एकदम स्नो ही स्नो है। बस पीक पर जाकर थोड़ी कम दिखेगी, और ना भाई ऐसे भरा पड़ा है पूरा स्नो से। और उसी के पास से गुजरना है, वही है खारदुंगला पास। ठंड का लेवल ना जाने क्या होगा। अरे धूप बरसा दो भैया, सरकारी कर्मचारी जैसे काम क्यों कर रहे हो? सूरज क्या करोगे यार तुम, ऐसे जान पे बनाती है यार, तुम छुप जाते हो बादलों में। एक तो इधर मैं आके बनारस के लोगों के साथ और इधर यूपी में इसी तरफ के लोगों के साथ बातें कर रहा हूँ ना, तो मेरा एक्सेंट भी थोड़ा थोड़ा वैसा आ रहा है। क्या हुआ, ठंड लग गई? ठंडी है, आप काम करना बंद कर रहे हैं, हालत खराब है एकदम। वाली ठंड है, जैकेट काम नहीं कर रहे, 3 जैकेट इनर, उसके बाद भी ये हाल है। ये देखो भाई ठंड में यहाँ तक आते थे मेरे हाथ काम करना बंद कर, मैंने ना क्लच नहीं दबाया भाई, मैं बोला अब समझ आ गया। रात जो बैठ के तैयारियां बता रहे थे, मैं कभी बंदे को फालतू डराता ही नहीं हूँ, मैं सिर्फ उतना बताता हूँ जितना जरूरी है। अब बात मानती नहीं पब्लिक। चलते हैं भाई आगे। और पैटर्न मस्त है यार इस माउंटेन का, मैंने देखा नहीं। वो नज़ारे क्या सही दिख रहे हैं यार, क्या सही दिख रहे हैं। वो लेह सिटी तो ना नीचे रह गया, वो है सारा वो जो ग्राउंड है। और लेह का मैं एक पैटर्न बताता हूँ। लेह ना हर तरफ से पहाड़ से गिरा हुआ है बड़े बड़े। आपको लेह पहुँचना है तो ऐसे ऊंचे पहाड़ पार ही करने पड़ेंगे, तभी आप पहुँच सकते हो। तकरीबन हो रहा है 5 बजे का टाइम। ठंड बहुत ज़्यादा है और फिलहाल मैं हूँ खारदुंगला टॉप पर। अभी आया हूँ और बहुत ज़्यादा ठंडी हवाएं चल रही है, और ठंडी हवाओं का आलम बहुत, मतलब हाथ वाथ पूरा लाल हो रहे हैं। थोपड़े का मुझे पता नहीं कि कैसा हो रहा होगा, क्योंकि एग्जैक्टली अभी मैं देख नहीं पाया हूँ। सनलाइट अभी थोड़ी आ गई है तो ठीक लग रहा है, वरना यहाँ पे काम चोरी करता है भाई सूरज। मैं ये बता रहा हूँ बहुत ही काम चोर है। अगर आप लद्दाख आओगे ना तो आप देखना कि कितना डिफरेंस है। अगर आप दिल्ली के अंदर हो ना तो भाई ये फुल पोटेंशियल पे काम कर रहा है, ओवर टाइम कर रहा है सूरज हमारा। लेकिन यहाँ लद्दाख के अंदर आने के बाद में पता चल रहा है इतना काम चोर सूरज है कि बिल्कुल यार गर्मी देने को तैयार नहीं है। अब आया मुँह दिखा के जब से चला हुआ लेह से, तो अभी यहाँ से निकलना है आगे की तरफ। माहौल देखो पीछे की तरफ, यहाँ एकदम बादल बादल दिखाई देंगे और इसी की वजह से ठंड लग रही है, हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। यहाँ से निकलता हूँ आगे जाके किसी कैफ़े वगैरह पर रुकूंगा, थोड़ा सा वार्म करूँगा खुद को, वहाँ जाके आपसे बातचीत करूँगा फिर। और हालत हो गई बहुत ही ख़राब ठंड से एकदम से। हेलमेट उतारते ना एकदम पूरा मुंह ठंडा हो गया। अभी बता रहा हूँ, हेलमेट पहन के जैसे ही मैंने वाइजर बंद किया ना, ऐसे मान लो जैसे हीटर सा चल गया हो। वो तो अच्छा है कि सनलाइट आ गई है, सारी चीज़ें प्लान के हिसाब से ही चल रही हैं। कि मैंने सोचा था चलो थोड़ा सा देरी से चलेंगे तो सनलाइट मिलती रहेगी, लेकिन बीच में यार
बादल आकर ना दिमाग ख़राब कर देते हैं, ये सो जाता है सन हमारा। अभी थोड़ा सा वार्म फील हो रहा है। और ये देखो कितनी ऊंची ऊंची दीवारें हैं। ओहो बाबा, ऐसे हालातों में राइड, लेकिन एक्सपीरियंस अगर लेना है तो आना पड़ेगा। अगर आप सिर्फ मज़े लेना चाहते हो, ये ठंड नहीं झेलना चाहते, तो आप ऑलरेडी मज़े ले रहे हो वीडियो देखते हुए, ये मैं आपको बता रहा हूँ। क्योंकि यहाँ तो ठंड से देखो बहुत ही बुरा हाल है यार, हाथ मुंह सब कप कपा जाता है भाई, क्या ही हाल है भाई। ये देखो कितना बर्फ़ है। अब नॉर्थ कुल्लू पे चेक पोस्ट पर रुकने का प्लान है, आराम से बैठेंगे, कुछ खाएंगे पिएंगे और फिर चलेंगे आगे की तरफ। मुझे भूख भी लगी रही है क्योंकि लंच तो मैंने किया ही नहीं, मैंने किया था ब्रेकफास्ट, लेकिन अपना यहाँ कुछ पता ही नहीं चल रहा है क्या चल रहा है। 11:30 बजे के आसपास मैंने लंच अपना ब्रेकफास्ट किया था, उसमें भी खाया मैंने 1 आलू का पराठा, 2 केले। लेकिन आज तो यार हैवी मैंने ब्रेकफास्ट किया है। भूख अभी भी मस्त लग रही है, लेकिन मेरे को प्रॉपर खाना तो नहीं खाऊंगा मैं यहाँ, क्योंकि फिर आगे जाके डिनर नहीं हो पाएगा। और मेरा मन है कि नुब्रा के अंदर आराम से होम स्टे में बैठ के डिनर करेंगे, कोई बढ़िया सा होम स्टे हाथ लग जाए। तब जब ठंड लगती है ना तो आवाज़ से पता चल जाता है कि कितनी ठंड है। चलो भाई निकलता हूँ आगे। ये देखो एक बार नज़ारा, क्या ही मस्त सीन है। अभी देखो यहाँ स्नो है ना, मौसम एकदम आंधी सी आई थी तो स्नो उड़ता हुआ आया था ऐसे पूरा, जो आप धूल का बादल से देखते हो ऐसे स्नो उड़ता हुआ आ रहा था। अभी वो सीन मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया। और यहाँ पे लोग कुछ मौज मस्ती कर रहे हैं ऐसे ही, थोड़ा सा ऊपर जाके। फ्रेश स्नो तो नहीं, लेकिन अगर आप आओगे तो मौज मस्ती तो कर सकते हो। अभी प्लान किया है नॉर्थ कुल्लू पे जाके चेक पोस्ट पर रुकेंगे और कुछ खाएंगे पिएंगे। यहाँ पे वैसे एक कैफ़े है, फूड ट्रक यहाँ पर है, जहाँ पे सचिन भाई ने कुछ खाया पिया है। अपन आगे जाके मजे लेंगे। सूरज मेरे भाई, तुझे कैसे होश आया काम करने का? अभी काम कर रहा है सूरज हमारा, मज़े। नीचे तक भी सनलाइट है और नीचे तक ही जाना है अपने को, मज़े मज़े रहेंगे। ऐसा है तो गुजरात से बंदे, राजस्थान से बंदे मज़े काट रहे हैं ज़िंदगी के। भाई मज़े लेने का अलग ही मज़ा है। और क्या इधर क्या है ना, लोग बुरा भी नहीं मानते। अब मैंने देखा ना कि आप मेगा सिटी के अंदर हो ना, एकदम थोड़ा सा ऑफेंड हो जाते हैं। यहाँ कूल है बंदे, चिल है, ठंड है, वैसे भी इतना चिल हो चुके हैं कि क्या करेंगे अब ज़िंदगी में। और यहाँ देखो, अब तोड़ूंगा मैं तलवार, अब नहीं मानूंगा मैं, ये मेरा हथियार। आजा ओ बेटे, ये देखो भाई साहब, ये है ना मस्त एकदम। भाई साहब मर्डर करने के लिए सही है। ओए लेकिन ये तो वेंट की तरह लग रही है, हैरी पॉटर की। अरे उधर का गिर जा, नहीं गिर रहा है, काम नहीं कर रही। तो लगता है ये वाली छड़ी मेरे लिए नहीं है। मस्त छड़ी लग रही है। और देखो ये टूट गई यार, दूसरी ढूंढेंगे। ये वाली तोड़ता हूँ, इसको हटाता हूँ, ये तोड़ता हूँ। बहुत आराम से टूट रही है यार, ये क्या मस्त है ये वाली बैंड। एब्राकडाब्रा काम ही नहीं कर रही, बर्फ भी नहीं हट रही, कुछ काम नहीं कर रहा है, सब नकली है। ये देखो कैसे घुस गई। मज़े ही मज़े, इसे कहते हैं मज़े। ये देखो इस वाली बैंड को तोड़ के देखता हूँ मैं। हाँ जी, आप काम करेंगी, आप तो बड़ी, आप तो पहले ही टूट गई। हट, कोई फ़ायदा नहीं है, चलते हैं आगे। मज़े आ चुके हैं। आगे मेरे पार्टनर आगे निकल गए ना, यहीं युद्ध छिड़ जाता है इनके साथ में। भाई साहब उनके हाथ में, मेरे हाथ में, यहीं पे दंगल हो रहा है। मज़े ही मज़े। उधर से छड़ी घूम रही है, इधर से छड़ी घूम रही है, मंत्र मार रहे हैं एक दूसरे के ऊपर, एकदम गर्म कर देना एक दूसरे को। मज़े ही मज़े, अभी आ रहे मज़े। ठंड कम होती जा रही है। वीडियो में शूट नहीं भी करूँगा तो भी डालूंगा। मेरे को खेलने का शौक है। इससे पहले देखो मैं पुलिस के साथ खेल चुका हूँ, मंक वगैरह के साथ खेला है, लेकिन इंडियन आर्मी के साथ में पहली बार। सांस फूल गई है। और देखो मैं 1 ओवर कराने गया था, 4 बॉल डाल पाया सिर्फ मैं यहाँ पे, 4 बॉल, वो भी ढंग से डली नहीं। बाहर सिटिंग एरिया है पूरा, वहाँ बैठ के खाना खा सकते हैं। लेकिन ठंडी हवा इतनी चल रही है ना कि बाइक चला कर आए, हालत तो खराब हो रही है ठंड से, तो तुरंत आके अंदर घुस गए। और इन तीनों ने ना वो गैस जलवा के अलग से हाथ सेके, और किसी ने हाथ सिर्फ सेके नहीं है, हाथ जला भी लिए। बाहर जल गए हाथ सेकते हुए। 3 चाय पी चुके, 2 बिस्किट खा चुके, सारा ब्रेड खा लिया, ऑमलेट खा लिया, बस लग रहा है गरम गरम मिलता रहे बस।
लगे हुए। और टेम्परेचर 2 डिग्री है। मैं जब तक उधर इंडियन आर्मी के साथ में क्रिकेट खेल रहा था तब तक तो यहाँ पे आधा राशन खत्म हो चुका था। इन्होंने पूरा निपटा दिया भाई राशन। लगे हुए एकदम आके पूरा ऐसा छापा मार दिया इन्होंने खाने के ऊपर आके, भैया ये भी भैया वो भी। मैं तो सिर्फ ऑमलेट खा रहा हूँ यहाँ पे। ये दुकान वो बता ही नहीं रहे क्या क्या है यहाँ, हम लोग खोज खोज के खा रहे हैं। सब निपटा दिया इन्होंने दुकान के। सीधे यहाँ के। हाँ शरीफ लोग, ये बात तो है, मतलब हॉस्पिटैलिटी बहुत बढ़िया है यहाँ की। तो मैं भी अपना ऑमलेट जल्दी से खत्म कर लेता हूँ, वरना किसके साइड में रखा है ना। मैं बैठा हूँ। हाँ बहुत खतरनाक लोग हैं भाई, पता नहीं कब गायब हो जाए। से दूर तक रोड जब दिखता है ना, उसके कर्व नज़र आते हैं, बहुत ही शानदार लगता है देखने में। ये देखो पहले से विजिबल हो जाता है कि कहाँ कहाँ टर्न हो रहा है, किस तरफ जा रहा है रोड। और ऐसे में पता भी रहता है ना सामने किससे कोई नहीं आ रहा, तो फिर आपको राइडिंग करने में और इजी हो जाता है। ड्राइविंग करो या राइडिंग करो, सीधा सीधा हो जाते हैं। फिर अगर सामने से कोई आ रहा है अपनी लेन में आ रहा हो, नहीं आ रहा है, मस्त चलाओ। जैसे अभी मैं लेके चल रहा हूँ, मैं ज़्यादातर कोशिश कर रहा हूँ स्ट्रेट चलने की। और विंड ब्लास्ट बहुत ज़्यादा है, लेकिन ठंड कम हो गई है अब। हवा तो आ रही है मतलब तेज़ तेज़, लेकिन सही है। और नज़ारे तो अमेजिंग हैं। ये वाला कौन सा विलेज है ये नहीं पता, लेकिन अभी नीचे खारदुंग आने वाला है आफ्टर कुछ किलोमीटर। और खारदुंग विलेज के नाम पे खारदुंग ला है, खारदुंग का पास, खारदुंग ला मतलब पास। ये देखो दूर तक रास्ता नज़र आ रहा है, कोई नहीं है रास्ते पे। एक कार वाले पीछे, अपने साथ वाले पता नहीं कहाँ रह गए। डाउन हिल था, बाइक डाउन हिल पे बढ़िया रिस्पॉन्स करते तो, और रोड भी अच्छा था। तो मैंने सोचा नज़ारे तो देख ही रहे, साथ साथ थोड़ा सा राइडिंग को भी एंजॉय कर लें, क्योंकि यार बहुत लंबा टाइम हो गया राइडिंग को एंजॉय किए हुए। क्योंकि वही ऑफ रोड में क्या एंजॉय करते हैं, अब आ रहा है मज़ा। लास्ट टाइम भी जब मैं आया था तब रोड कंडीशन ऐसे ही थे और बहुत मज़ा आता था। खारदुंग विलेज रह गया अराउंड 7 किलोमीटर और निकलते हैं। देखो अब ये टर्न करना ही नहीं पड़ा, क्योंकि पता है सामने से कोई नहीं आ रहा, सीधा निकाल दो। ये है फ़ायदा जब आपको रोड सामने एकदम नज़र आ रहा हो बढ़िया। तो एक चीज़ और है, यहाँ बीच में रिफ्लेक्टर लगे हुए हैं। मैंने रात में राइड किया है, तो होता क्या है ना, दूर तक रात में भी चमकता है हेडलैम्प में, और मस्त मज़ा आता है। देखो 80 आराम से मेंटेन कर पा रहा हूँ मैं, कोई एफर्ट नहीं। मतलब अगर मैं हल्के से एफर्ट लगाऊँ तो 100 के अराउंड रहेगी स्पीड मेरी। 80 तो ऐसा है बिल्कुल बड़े आराम से बात करते करते। अभी आप देखो 80 की स्पीड है, मैं आराम से बात भी कर रहा हूँ, कोई एफर्ट नहीं लगा रहा। और जैसे मैं बार बार कहता हूँ, दिख रही है क्या भीड़, जून का मंथ है, पूरा ऐसे गर्मी से त्राही माम हो रहा है। और उस कंडीशन में हम बता रहे हैं, उसके बाद भी फोर्जिंग द माउंटेन्स टेमिंग द पासेस। हाँ, तो उसके बाद भी ये देखो कोई नहीं दिख रहा है। और मैं यही चीज़ कर रहा हूँ बार बार कि खाली पड़ा हुआ है। लद्दाख को ना ऐसा हवा बना रखा है लोगों ने, कहीं कुछ भीड़ नहीं है। आपके सामने पेश है खारदुंग विलेज। वैसे इसे टाउन ही कहा जाएगा, विलेज तो नहीं है, टाउन है। और इसी के नाम पर है खारदुंगला पास। क्या आप मेरी बात को सुनकर समझ गए? ये देखिए विलेज खारदुंग यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन ये इतना बड़ा बन चुका है कि इसे विलेज ना ही कहा जाए तो बेहतर है। वैसे भी ये बहुत जो दूसरे टाउन होते हैं पहाड़ों में लद्दाख के अंदर, उनसे बड़ा है, लेकिन खुद में विलेज है। तो चलो ठीक है, अभी यहाँ से मैं निकल रहा हूँ, थोड़ा सा स्लो ही मैं राइड कर रहा हूँ क्योंकि मैं तेज़ कर भी नहीं सकता। रोड कंडीशन देख लो। और पीछे अपने बंदे रह गए हैं, उनका भी थोड़ा वेट करना है। मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा आगे जाके ठीक हो जाए तो वहाँ करूँ, अगर कुछ नहीं हुआ तो यहीं कर लूँगा। और देखता हूँ कहीं पे अगर गांव के अंदर कोई बढ़िया व्यू दिख गया वहीं रुक जाऊँगा, तब तक व्यू निहारूंगा। और ये कैसा मस्त है यार, ये बर्ड जो भी था ऐसा ब्लैक और वाइट। चलो भाई इधर कहीं मॉनेस्ट्री होगी क्योंकि गेट है ऊपर ही है। हो भाई मुझे बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था, ये कार वाला ऐसे सूं करके गया मेरे बराबर से, हल्की सी बाइक हिल जाती ना, गया था यार मैं। बंदे ने हॉर्न भी नहीं दिया। चोट कहाँ लगी है, गलत हुआ है। 10 किलोमीटर ही रह गया, लेकिन रास्ते की कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब है, लैंडस्लाइड है सारा, बहुत ही पत्थर ही है भाई, रोड का है। सचिन भाई मैं पहले अपनी बाइक ले जा रहा हूँ, फिर आपकी चढ़ा दूंगा, ठीक है? पहले मैं चढ़ाता हूँ अपनी, उसके बाद देखता हूँ इनकी। रोड कंडीशन है इधर एकदम ही ख़राब, यार रोड है ही नहीं, पूरा लैंडस्लाइड हुआ पड़ा है। अरे यार हाई बीम कर रखी है भाई, खड़े खड़े भी मुझे घंटा कुछ नहीं दिख रहा है। कमाल यार, ऐसे रोड ऐसे हालात हैं यार सड़क के, वहाँ हाई बीम मार रहे हैं मेरे मुंह पे। लो सब अटक गया यार, कार वाले भैया की हाई बीम मेरी आंखों में चुभ रही है, इनकी बाइक निकलवानी हमें पड़ेगी। अब निकालते हैं जी। रोड तो है ही नहीं भाई यहाँ, ये तो इस रोड को राइड करते हुए उजाले में भी बहुत परेशानी होने वाली थी। ये तो अंधेरा हो गया है अब, और
मैं रोड कंडीशन को लाइटली ले रहा था, लेकिन मुझे अब ऐसा लग रहा है कि लद्दाख के सारे रोड ही ख़राब हैं इस टाइम। आप किसी भी डायरेक्शन में चले जाओ, किसी भी जगह घूमने चले जाओ, लद्दाख का हर एक रोड ऐसे ही ख़राब पड़ा हुआ है। मुझे समझ नहीं आ रहा, अगर आपको मनाली से लेह पहुंचना है तो आप इतने ख़राब हालात से गुजरो, और भी बुरे बदतर हालात हैं। अगर आपने लेह से खारदुंगला जाना है तो इतने गंदे हालात हैं, खारदुंगला से नुब्रा की तरफ इतने गंदे हालात हैं। अभी कल जाऊँगा पैंगोंग, तो पैंगोंग जाते हुए वापस इस रास्ते को मुझे चलना है। भाई समझ नहीं आ रहा हर एक जगह पे। और सबसे मेन चीज़ यार, आपको रोड चौड़ा करना है करो, लेकिन एटलीस्ट उस टाइम तक पुराना रोड तो रहने दो भाई। ये क्या कर दिया है सारे में, ये देखो लो। अब फिर रोड ऐसे पतला पतला भी है, कहीं ऐसे घूम भी रहा है, टूटा फूटा पड़ा है। देखो कितना ज़्यादा ख़राब हालत है भाई रोड की, कितने ज़्यादा ख़राब हालत है। अपने को तो समझ से बाहर है भाई ये चीज़ें, किस तरह से क्यों कर रखा है। और काम को जल्दी निपटाओ ना फिर। ऐसा भी तो नहीं लग रहा है कंस्ट्रक्शन चल रही है, कहीं दूर दूर तक मशीन नहीं दिखेगी आपको। आते हैं ऐसे रोड के हालत ऐसे करके चले जाते हैं। लो जी हो गया प्लेन। अब क्या करें, इस पे बंदा गिरता फिर इधर से उधर। अभी 5 किलोमीटर अराउंड 4 किलोमीटर और रह गया दिस्कित। जाते हैं उधर यार, रुकते हैं। मैं बार बार यही सोचता हूँ कि अपनी, लेकिन भाई इतना ख़राब हालत है, दिखानी पड़ेगी, क्या करूँ। रोड एकदम ख़राब वाहियात घटिया। और मैं निकलता हूँ भाई आगे। चलो होम स्टे पहुँच कर ही सारा अपडेट देता हूँ। भाई हम लोग तो इतना बढ़िया घूमने वाले नहीं थे, ये भाई मिल गए, एक नंबर घूम लिए। फ्री का एकदम गाइड मिल गया मुझे। और सबसे अच्छी बात, रोटी लेके आए थे हम लोग वहाँ से, चिकन यहाँ मिल गया, एक नंबर। काम हो गया हम लोग। लेकिन भाई खाते नहीं, भाई दाल वाले हैं, इनको मिली दाल एक नंबर। लगभग सारा दिन बढ़िया रहा, अच्छे राइडर, अच्छे दोस्त, आरिफ भाई के साथ बहुत मज़ा आया। मेरे लिए तो ये ऑसम राइड था, जर्नी टू अननोन, वो एक्सपीरियंस किया। तो तकरीबन देखो जी 10:30 बजे का टाइम हो गया है। खाना वगैरह खा के आराम से बैठे हुए हैं होटल के अंदर। और हमने क्या करा कि दिस्कित के अंदर आते सबसे पहले एंटर करते जो होटल मिला वही ले लिया है, क्योंकि धक्के खाने का मूड था नहीं। ऑलरेडी भाई इतने ख़राब रास्ते से ट्रैवल करके आए थे, 10 किलोमीटर के आसपास हमें बहुत ख़राब रास्ता मिला। और उस रास्ते पे जो हादसा भी हो गया, अगर आपने देखा होगा उसके अंदर, तो बस एक वो थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट रही। लेकिन ओवरऑल आज का जो दिन रहा है बहुत ही एनर्जेटिक रहा, बहुत ही मज़ेदार रहा। और सबसे ज़्यादा बढ़िया कि अपने जो को राइडर थे, जो अपनी कंपनी थी, आज वो बहुत ही बढ़िया थी। मौज मस्ती करते हुए अपना टाइम स्पेंड हुआ है। मतलब हर 15-20 मिनट, आधे घंटे के अंदर हम लोग रास्ते में बीच में रुक रहे हैं, मौज मस्ती कर रहे हैं। और यही रहा है आज।